राधे राधे भाई सभी भाइयों को। आज हम बैठे हैं मारुति सुजुकी डिजायर के अंदर। ये है भाई इसका VXI वेरिएंट और ये मतलब 2024 में लॉन्च हुई थी। इसका 3 सिलेंडर का इंजन है। तो भाई इनमें कभी कभी दिक्कत आ जाती है, बैक गियर नहीं लगता इनका, जैसे अटकता है। देखो अभी गाड़ी स्टार्ट है, ऐसे अटक जाते बीच में ना। तो इसे मैं बैक ही लगा, अब देखो चलाऊंगा, देखो पूरी कल छोड़ दी, बैक नहीं लगा। अब मैं बताता हूँ ये क्या होता है। कभी कभी बीच में इसका गियर अटक जाता है, चाहे तो आप पूरी कल से नहीं दाब रहे हो, और चाहे फिर ये गियर एक बार आगे करके थोड़ा सा गाड़ी को ऐसे और फिर पीछे डालोगे ना तो एकदम से लग जाएगा। ये ऐसे ऐसे डालोगे ना एकदम से, देखो। तो ये इसमें प्रॉब्लम होती है एक आधी बार। ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम बैठे हैं। तो राधे राधे भाई सभी भाइयों को।